أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہماری گفتگو میت کو غسل دینے کے احکام میں چل رہی تھی، اور یہ مسئلہ جو مسئلہ نمبر 282 ہے، تو اس کو پڑھتے ہیں. مسئلہ نمبر 282 کیا ہے کہ دو ایسے لوگ ہیں سب کو غسل دینا، تمام مسلمانوں کو غسل دینا واجب ہے، اور تعبیر بہت عجیب بیان کی ہے، سمجھ میں نہیں آئی مجھے کہ تعبیر اس طرح کیوں بیان کی ہے. کہ توجہ کریں، عبارت میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں. 282 کہ فرماتے ہیں کہ ہر مسلمان کو غسل دینا واجب ہے، اور جو بھی مسلمان کے حکم میں ہیں. مسلمان کے حکم میں وہ نابالغ بچہ جس نے اپنے اسلام کا اظہار نہ کیا ہو یا اپنے کفر کا اظہار نہ کیا ہو، وہ مسلمان کے حکم میں ہیں. لیکن اس کے بعد کہتے ہیں حد المخالف، یہ عجیب تعبیر ہے. مسلمان، کیونکہ عام طور پر فقہ میں، توجہ کریں، عام طور پر فقہ میں مومن اور مخالف یہ دو اپوزٹ ہیں، لیکن مسلمان کے اپوزٹ مخالف استعمال نہیں ہوتا ہے، لہٰذا یہ ہمارے لیے جو ہے وہ ایک سمجھ میں نہیں آئے کہ کیوں اس طریقے سے تعبیر استعمال کی. انہوں نے جو ترجمہ ہے وہ میں آپ کی خدمت میں کر دیتا ہوں کہ واجب ہے ہر مسلمان کو غسل دینا، اور جو مسلمان کے حکم میں ہیں بلکہ مخالف کو بھی غسل دینا واجب ہے. جب آپ نے مسلمان کہہ دیا تو مسلمان میں مخالف خود بخود آ گیا. الائی حال، اب اس کے پیچھے کیا اس عبارت میں آیا کوئی غلطی ہے یا کوئی اور نقطہ ہے جس کی طرف ہم متوجہ نہیں ہیں، تو یہ بہرحال قابل توجہ ہے اور دیکھنا پڑے گا. اس میں انشاءاللہ میں اس کو دیکھوں گا کہ عروۃ الوثقی میں کیا تعبیر استعمال کی گئی ہے. انشاءاللہ وہاں سے آپ کی خدمت میں بیان کروں گا کہ جیسے عروۃ الوثقی کی طرح تعبیر کیا ہے، وقت عرب کا سابقاً وجوب تخصیل کل مسلمین، ختم، ہر مسلمان کو غسل دینا واجب ہے. یہ حد المخالف عروۃ الوثقی میں تعبیر استعمال نہیں ہوئی ہے صحیح، اور ٹیکنیکلی نہیں ہونی چاہیے تھی. علی حال، خوب توجہ کریں، لیکن دو گروپس، دو گروہ کو ایگزیمپٹ کیا ہے کہ ان کو غسل نہیں دینا. پہلا گروہ وہ شہید جو کسی جنگ میں، میں آگے سیستانی کی پہلے تعبیر پڑھتا ہوں پھر آخری کی تعبیر دیکھتے ہیں، وہ شہید جو جنگ میں مارا جائے مع الامام علیہ السلام او نائبہ الخاص. توجہ کریں، فقہ میں جو ہے وہ نائب
इमाम दो किस्म के नाइब इस्तेमाल किए जाते हैं फिक्र में, एक नाइब खास एक नाइब आम। अच्छा, हम जब एक आम इंसान नाइब खास का सुनता है तो वो समझते हैं सिर्फ वो नवाब अरबा, नवाब अरबा उस्मान बिन सईद, मोहम्मद बिन उस्मान, हुसैन बिन रो, अली बिन मोहम्मद, ये हम वो समझते हैं। नहीं, वो तो नवाब अरबा नवाब खास थे, लेकिन फिक में जब नाइब खास की बात आए कि मसलन नमाज जुमा में आ सकती है, आती है बहस की फुकहा ने, या यहां पर कि नाइब खास के साथ जंग में जो शख्स मारा गया हो, नाइब खास यानी जिसको इमाम ने पर्टिकुलर अपना नाइब मुकर्रर किया हो, जैसे सलमान फारसी मदाइन में बाद तारीखी अगरचे इख्तिलाफ है कि सलमान फारसी का इंतकाल अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह की हुकूमत से पहले हुआ था या नहीं हुआ था, लेकिन अला ही हाल, लेकिन जैसे कौन से अमीरुल मोमिनीन के मदाइन में मुख्तलिफ बसरा वगैरह में जो अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह के नाइबीन थे, तो ये नाइबीन अमीरुल मोमिनीन के नाइब खास है, ये नाइब खास है। अब फर्क नहीं पड़ता चाहे नाइब खास एक जनरल नियाबत के तौर पर नाइब बनाया हो या पर्टिकुलर खास जंग के लिए नाइब बनाया हो। बस तवज्जो किया आपने, बस खुलासा क्या हो गया कि जो शहीद जंग में मारा जाए माल इमाम, इमाम अलैहिस्सलाम के साथ जंग करते हुए, या नाइब खास के साथ जंग करते हुए, दो बाकी नहीं। और तीसरा कौन है, औफी दिफाए अनिल इस्लाम है, औफी दिफाए अनिल इस्लाम है, या इस्लाम के दिफा में मर जाए, इस्लाम के दिफा में शहीद हो जाए। अब इस्लाम का दिफा होना चाहिए, जंग हो, जंग हो इस्लाम के दिफा में, और उसमें जो शहीद हो जाए, तवज्जो करें, पहली वाली जंग ऑफेंसिव थी, दूसरी वाली है डिफेंसिव, सही ना? ओ बाबा, आप सवाल ना करें मुझसे कि अगर मुसलमान मुल्क में अगर मिसाल के तौर पर जो अगर कोई हुकुम अगर जो वो हमला हो तो क्या वो दिफा इस्लाम में है या नहीं है। नहीं, दिफा इस्लाम में वो नहीं है, सही है, वो वाजिब हो सकता है, दिफा इस्लाम यानी इस्लाम खतरे में है, इस्लाम खतरे में है, लेकिन अलाइयाल फिलहाल हमारा मौजूद जिहाद नहीं है कि अगर जिहाद में अगर हमारी गुफ्तगू पहुंची तो वहां पर देखेंगे कि क्या जिहाद है क्या नहीं है, वो वहां पर इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे। अलाइयाल पर जो भी तीन गुरु तीन लोग हो गए, या शहीद मैदान जंग में मर जाए नाइब इमाम के साथ जंग करते हुए, नाइब खास के साथ जंग करते हुए, या दिफाई इस्लाम के साथ जंग करते हुए, ये तीन। लेकिन एक शर्त है, वह यह स्तर है तो अल्लाह ये कनूफी है बकीत हयात ही ना युद्रिकुल मुस्लिमून, कि जब मुसलमान उसके करीब पहुंचे तो उसके अंदर हयात मौजूद ना हो, सांस बाकी ना हो, यानी वो इस दुनिया से उसकी रूह परवाज कर चुकी हो, लेकिन अगर उसके अंदर रमक मौजूद है, जान मौजूद है, जब मुसलमान उसके करीब पहुंचे तो फिर उसको गुसल देना वाजिब रहेगा। खुद तवज्जो फरमाया आपने, यहां तक अगर इस मसले में अगर कोई ने एक छोटा सा इख्तिलाफ किया है कि अगर रमक मौजूद हो तो एहतियात वाजिब की बिना पर गुसल वाजिब है, अगर किसानी वाजिब फतवा देते हैं, अगर कोई एहतियात वाजिब लगाते हैं, हो तवज्जो करें उसके बाद। अच्छा, मुसलमान को दफनाना वाजिब है, काफिर को वाजिब नहीं है। अगर मारके में, अगर मैदान जंग में अगर मुसलमान
जो गैर शहीद हो। तवज्जो करें, अगर मुसलमान शहीद और काफिर के दरमियान पता ना चल रहा हो तो गुसल दोनों को नहीं देना है। लेकिन अगर इल्म इजमाली हो जाए, नहीं मालूम कि ये जो मुर्दार है, ये जो मैयत है, आया ये मुसलमान है और जिसके अंदर रमक बाकी रह गई थी, जान बाकी रह गई थी, किसको गुसल देना वाजिब है, या ये काफिर है कि जिसको गुसल नहीं देना है, तो क्या करेंगे इस सूरत में? कहते इस सूरत में, यहां पर तवज्जो कीजिएगा, नुक्ता सिर्फ ये नुक्ता शायद मैंने पहले बयान किया था, इसकी एग्जाम्पल है ये कि मुज्तहिद कभी फतवे में एहतियात करता है, फतवा देने में एहतियात करता है, और कभी एहतियात का फतवा देता है। दोनों में फर्क क्या है? अगर फतवा देने में एहतियात करे तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि फल आलम की तरफ रुजू किया जा सकता है, यानी मुज्तहिद खुद कन्वेंस नहीं है या फतवा नहीं दिया तो फतवा देने में एहतियात कर रहा है। फतवा देने में एहतियात करे तो उसको कहते हैं एहतियात वाजिब, और कभी एहतियात का फतवा देता है, एहतियात के बारे में फतवा देता है। सही है ना? अब आप लोगों का सवाल, इल्म इजमाली में मुझे नहीं मालूम पहले मैंने ये बात बताई या नहीं बताई है, अब आप ऐसे ही बयान करना चाहे तो मर्जी है, इल्म इजमाली में एहतियात का फतवा होता है या एहतियात लगाई जाती है फतवे में? यानी पहली किस्म, यानी एहतियात का फतवा, फतवा है लेकिन एहतियात का, ये पहला, और या फतवा देने में एहतियात लगाना, यानी एहतियात वाजिब। जहां पर भी इल्म इजमाली हो तो उसमें क्या होता है? उसमें हमेशा फतवा देता है मुज्तहिद एहतियात करने का। तवज्जो किया आपने? खूब, यहां पर भी इसी तरीके से कि अगर मालूम नहीं है कि ये मैयत मुसलमान है तो उसको दफनाना वाजिब है, सॉरी उसको गुसल देना वाजिब है। अगर ये काफिर है, कौन सा मुसलमान, कौन सा मुसलमान जिसको गुसल देना वाजिब है, जिसको गुसल देना वाजिब है, किस मुसलमान को गुसल देना वाजिब है? शहीद भी हो, जो जब मैयत तक मुसलमान पहुंचे तो जान बाकी थी, रूह बाकी थी। अब अगर डाउट हो जाए कि आए ये वो मुसलमान है कि जिसमें, ये मैयत जो अभी अभी हमारे जब मुसलमान वहां पर पहुंचे उसके बाद उसका इंतकाल हुआ, नहीं मालूम कि ये मैयत मुसलमान की मैयत है या काफिर की मैयत है, तो आ गए सीस्तानी, गुसल देना दोनों को, सॉरी उस शख्स को गुसल देना वाजिब है एहतियात करते हुए, फतवा दिया वजब एहतियात, एहतियात करना वाजिब है। लेकिन आगे खोई ने क्या कहा? आगे खोई ने कहा कि यहां पर एहतियात वाजिब है, यहां पर फतवा देने में एहतियात किया है आगे खोई ने फतवा देने में एहतियात की है और एहतियात वाजिब लगाकर कहा है कि उसे गुसल दिया जाए। तो मुमकिन आप सवाल करें, कहा मौलाना अभी आपने कहा कि जहां पर इल्म इजमाली होते वहां पर मुज्तहिद जो फतवा देते हैं एहतियात का, सही है, दुरुस्त है, ऐसा ही होता है, लेकिन मुमकिन है अगर कोई के जहन में कोई शुबा हो जिसकी बिना पर मुमकिन है इसको गुसल देना वाजिब ना हो, चाहे इल्म इजमाली का मौरिद ना हो, यहां पर मुमकिन है इल्म इजमाली का मौरिद ना हो, और जाहिरन ऐसा ही महसूस होता है कि यहां पर इल्म इजमाली का मौरिद नहीं है, यहां पर इल्म इजमाली का मौरिद नहीं है बेहतर जाहिर अला ये हाल। बहरहाल बात फतवा वाजे हो गया, मसला वाजे हो गया, सही, बस गुसल भी दिया जाएगा, कफन भी दिया जाएगा और दफन भी दिया जाएगा, दफन भी किया जाएगा, नहीं माजर के साथ इज्तबा किया हमने, क्यों इज्तबा किया नहीं मालूम, वो एहतियात वाजिब ऊपर थी, यहां पर दोनों का फतवा है,
यहाँ पर दोनों का फतवा है, कोई आगे की तानी दोनों का फतवा तवज्जो करें। मैं खुलासा कर दूं एक दफा, अगर कोई मैयत मारे गए जंग में जिसको गुसल देना, अगर मुसलमान की है तो गुसल देना वाजिब हो, अगर पता ना चल रहा हो कि ये मैयत मुसलमान की है या काफिर की है, तो अगर कोई आगे सीस्तानी दोनों ये फरमाते हैं कि एहतियातन उसको गुसल देना वाजिब है। सही, सिर्फ एक मिस्टेक हो गई अगर कोई की हमने एहतियात वाजिब कह दिया था। लेकिन बहरहाल खुलासा क्या हो गया, खुलासा फतवा देने में एक दफा एहतियात करता है मुश्तहिद, उसको एहतियात वाजिब कहते हैं, और कभी फतवा देता है एहतियात के बारे में, यहां पर इसी तरह है। बस ये पहला ग्रुप हो गया, पहला ग्रुप हो गया कि जो एग्जाम्ड है मुसलमानों का, पहला ग्रुप कि जो एग्जाम्ड है गुसल देने के हुक्म से, सही ना, गुसल देने के हुक्म से एग्जाम्प्टेड है। दूसरा ग्रुप कौन है, तवज्जो करें, चॉइस किस एतबार से, चॉइस तो नहीं है, चॉइस एहतियात वाजिब में होती है, यहां पर फतवा है मुश्तहिद का, सही ना, मुश्तहिद का फतवा है कि आप एहतियातन उसे गुसल दें, सही बात है, इंशाल्लाह फतवा यह है कि एहतियातन उसे गुसल दें, कफन दे, दफनाए, शायद मुमकिन है वो मुसलमान की, शायद वो मुसलमान की मैयत हो इस उनवान से, सही है। खूब, दूसरा गुरु कौन सा है, दूसरा गुरु वो कि जिसको हाकिम शरा ने कत्ल का हुक्म दिया हो, यानी जिसका कत्ल वाजिब हो रजम की वजह से या किसास की वजह से। रजम किसको कहते हैं कि हाकिम शरा, हाकिम शरा जो मुज्तहिद हो, ये यहां पर वकील ये काम नहीं कर सकता है, मुज्तहिद ही उसका वकील नहीं, मुज्तहिद होना चाहिए, मुज्तहिद जामिउ शराइत हद और हुदूद को जारी कर सकता है, जो मुज्तहिद जामिउ शराइत हो वो हद और हुदूद को जारी कर सकता है कि अगर मिसाल के तौर पर अगर कोई शराब पिए तो इतने कोड़े लगाए जाएंगे, अगर कोई नमाज को छोड़े तो इतने कोड़े लगाए जाएंगे, अगर कोई चोरी करे तो उसका हाथ काटा जाएगा, अगर कोई जिना करे तो उसको मिसाल के तौर पर इतना मारा जाएगा, सही है। इसको कहते हैं जो है वो हाकिम शरा की हद, ये हद जारी करना कि जो मुश्तहिद जामिउ शराइत का हक है। मुमकिन है गैबत के जमाने में ये प्रैक्टिकल ना हो, जैसे मसलन नजफ में आगे सीतानी है लेकिन प्रैक्टिकली उनके इख्तियार में कुछ नहीं है, सही ना, खूब तवज्जो करें। बस मन कतल हो बे रजमिन, अगर किसी का कतल वाजिब हो जाए, रजम कहते हैं पत्थर मारकर, इतने पत्थर मारो कि वो मर जाए, या किसास के उन्वान से, किसास जो वलीउद्दम होता है, मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स के बाप को या बेटे को कत्ल कर दिया तो वो शख्स वलीउद्दम है, वो किसास करेगा, यानी कत्ल के बदले में कत्ल करेगा। अब इसकी डिटेल जो है वो अपने मकाम पर, सही। तो जिसको जिसका कत्ल करना वाजिब हो जाए, या इस वजह से कि रजम की वजह से या किसास की वजह से, रजम कहते हैं पत्थर मारना, किसास कहते हैं एक के बदले में दूसरे को कत्ल करना, सही है ना, जो वलीउद्दम जो करता है, सही ना। अगर किसी का कत्ल करना वाजिब है, यानी जिसको कत्ल किया जा रहा है वो क्या करेगा, वो एहतियात वाजिब की बिना पर अगर सीस्तानी ने एहतियात वाजिब लगाई, आखिर ने फतवा दिया है क्या कि वो पहले खुद गुसल करेगा, यहां पर मरने के बाद गुसल नहीं करेगा बल्कि पहले गुसल करेगा एहतियात वाजिब की बिना पर। किस तरह गुसल करेगा, तीन हिस्सों में डिवाइड करेगा, सरो गर्दन, राइट लेफ्ट, सही। यहां पर वो वाला यहां पर वो वाला गुसल नहीं चलेगा, दो हिस्सों वाला नहीं, तीन हिस्सों में, सरो गर्दन, राइट और लेफ्ट, यानी वो शख्स खुद जिसको
जिस पर हज जारी की जा रही है, जिस जो वाजिबुल कत्ल हो गया, आसान अल्फाज में कहें जो वाजिबुल कत्ल है और उसको हाकिम शरा कत्ल कर रहा हो, तो वो अपनी जिंदगी में खुद गुसल करेगा। सही। और उसके बाद वो कफन पहनेगा, हुनूत करेगा। हुनूत का बयान आगे आएगा। हुनूत जो सात मकामात पर काफूर को लगाना, इसको हुनूत कहते हैं। वो हुनूत करेगा, कफन करेगा, जिस तरह मैयत को कफन दिया जाता है, खुद ही अपनी जिंदगी में सारे काम करेगा। और उसके बाद उसको कत्ल किया जाएगा और फिर उसके ऊपर नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी। तो ये तो नहीं हो सकता कि वो अपनी नमाज जनाजा खुद पढ़ ले आईने में खड़े रहकर, नहीं ये नहीं होगा, बल्कि नमाज जनाजा जो कि वो उसके मरने के बाद ही पढ़ी जाएगी। यहाँ पर एक नुकता आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं कि बाज़ लोग सवाल करते हैं कि जो लोग खुदकुशी कर लेते हैं क्या उनकी नमाज जनाजा होगी? बिल्कुल होगी। नमाज खुदकुशी करने से इंसान काफिर नहीं हो जाता है। सही है, गुनहगार है, मासियतकार है, बहुत बड़ा गुनाह किया उसने, बहुत बड़ा गुनाह किया उसने जो खुदकुशी करता है, लेकिन काफिर तो नहीं हो जाता है। लिहाजा अगर कोई शख्स खुदकुशी करता है तो उसको नॉर्मल तरीके से गुस्ल दिया जाएगा, कफन दिया जाएगा, हुनूत किया जाएगा, कफन दिया जाएगा और उसके ऊपर नमाजी जनाजा पड़ी जाएगी और उसको दफनाया जाएगा मुसलमान के कब्रिस्तान में। तवज्जो की आपने। बस ये जो बाज़ लोग सवाल करते हैं, ये बाज़ औक़ात जो कि वो ये फेसबुक और व्हाट्सएप से की गुफ्तगू से उठने वाले सवाल हैं कि जिसकी कोई असास नहीं है। बस खुलासा क्या हो गया? दूसरा गुरोह कि जो वाजिबुल कत्ल है वो अपने जमाने में, जिंदगी में, हयात में गुसल करेगा, हुनूत करेगा, कफन पहनेगा, उसके बाद उसको कत्ल किया जाएगा और उसके ऊपर नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी और बगैर गुसल के उसको दफनाया जाएगा। सही। आगे तीसन ने एहतियात वाजिब लगाई, आगे कोई ने फतवा दिया है। हो, यहां तक गुसल के वाजिब अहकाम मुकम्मल हो गए। अब तकमीलुन, तकमीलुन यानी एक आखिरी नुक्ता कि जिसमें मुस्तहबात, कुछ मुस्तहबात बयान और कुछ मकरूहात बयान किए। यहां पर मसला नंबर नहीं दिया हुआ इन्होंने, तकमीलुन नहीं, माजद के साथ 283, नंबर 283 बाकी है, 283 बाकी है अभी, मसला नंबर 283 के। अच्छा, चूंकि ये हमने इश्तेबा क्यों किया? क्योंकि ये आगे कोई ने नहीं दिया हुआ है, इसलिए हमारा कसूर नहीं है। ये आगे कोई ने मसला नंबर 283 जो आगे सीस्तानी ने बयान किया, वो आगे ने बयान नहीं किया है। 283 में आगे सीस्तानी क्या फरमाते हैं? एहतियात वाजिब ये है, एहतियात वाजिब ये कि मैयत के नाखून ना काटे जाए, उसके बालों को ना निकाला जाए, उसके बालों को ना काटा जाए, ना उखाड़ा जाए, ना किसी तरीके से उसके उसके बालों को जो वो ना उसको गंजा किया जाए। एहतियात वाजिब की यहाँ पर जायज नहीं है। अगर कोई ने ये बयान नहीं किया मिनहाज में, क्या कोई के नजदीक आया ये हराम है, हराम नहीं है, लेकिन बहरहाल खिलाफ एहतियात तो जरूर है। अब आगे सीस्तानी की तकमीलुन है और आगे कोई का मसला नंबर 283 है ना, 283 और आगे सीस्तानी का बगैर नंबर के, ताकि आगे सीस्तानी भी साथ साथ चल रहे, जहां पर वो एडिशन कर देते हैं तो किसी तरीके से आखोई के मसलों के साथ एडजस्ट कर लेते हैं। तो यहां तक तो आखोई और आगे सीस्तानी के मसले सेम सेम चल रहे हैं। इसमें गुसल के कुछ मुस्तहबात को बयान किया जा रहा है। तवज्जो करें, मुस्तहबात क्या है? वक़द ज़कर अल फुक़हा रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम, सही ना। खूब, अब ये ताबीर आप लोग आशना हो गए हैं कि जब आगे चीता नहीं है, अगर कोई जब ये कहे कि वक़द ज़कर अल उलमा, उलमा ने कुछ मुस्तहबात को बयान किया है, इसमें इसका मतलब क्या है? कुछ कुछ दाल में काला है, यानी क्या मतलब दाल में काला है? यानी इसका इस्तेहबाब, इसका मुस्तहब होना अगर कोई आगे चीतानी के लिहाज से साबित शुदा नहीं है, बस इनको रजाअन अंजाम दिया जाए। रजाअन यानी इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो रजान जो है वो, वैसे तो काफी तफसील से हम बयान कर चुके हैं,
जरूरत नहीं है। बस यहाँ पर जो खुलासा ये कद्दे कुर्बत कुर्बतन इल्लाह इस काम को अंजाम नहीं दे सकते हैं, बल्कि सवाब की उम्मीद की नियत से, सवाब की उम्मीद की नियत से, कि सवाब की उम्मीद किसे कहते हैं कि शायद हुक्म खुदा हो इसलिए मैं अंजाम दे रहा हूं ताकि मुझे शायद सवाब मिल जाए, तो ये रजान कहलाता है, सही ना। बस वक़्त ज़िक्र अल-फ़ुक़हा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम लितख़्सील सुनन, के फुकहा ने जो वो कुछ गुसल के मुस्तहबात बयान किए हैं, मैयत को गुसल देने के मुस्तहबात बयान किए हैं। सबसे पहला क्या है? सबसे पहला ये कि मैयत को गुसल देते हुए ऊंचाई पर रखा जाए, जमीन पर गुसल ना दिया जाए, ऊंचाई पर जो वो गुसल दिया जाए। दूसरा मुस्तहब ये शेडो होना चाहिए, ज़ेर आसमान ना हो, ज़ेर आसमान ना हो, अंडर द शेडो होना चाहिए, मुस्तहब है। वह अयुवा क़िबला का हालत एहतजाज, और जिस तरह हालत एहतजाज में, जिस तरह बदन को हालत एहतजाज में लेटाया जाता है गुसल देते हुए भी उसी तरह लेटाएं। हालत एहतजाज में किस तरह लेटाते हैं? हालत एहतजाज में तो वाजिब था, सही ना, हालत एहतजाज में वाजिब था। किस तरह वाजिब था? पुश्त पर इस तरह लेटाएं कि पैरों के कदम, पैरों ये जो कदम है उस मैयत के, ये किबले की तरफ हो, ये किबले की तरफ हो, इस तरह कि उसको बिठाया जाए तो उसका फेस किबले को करे। वहां एहतजार के वक्त, रूह निकलने के वक्त वाजिब था, लेकिन यहां पर मुस्तहब है गुसल देते हुए इस तरह लेटाना कि उसके पैर किबले की तरफ हो, ये मुस्तहब है कि इस चीज का ख्याल रखा जाए। खूब, इसके बाद मुस्तहब क्या है? खूब तवज्जो करें, अगर उसका शर्ट, देखिए शरीयत कितनी एहतियात का हुक्म देती है, किसी का माल, किसी का माल बगैर इजाजत के इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। हमारे यहां तो दूसरे का माल जो है वो हलाल है, हलाल है, लेकिन शरीयत आप देखेंगे किस तरह एहतियात करती है। क्या फरमाते हैं कि अगर उसका शर्ट जो है वो फाड़ने की जरूरत पड़े, यानी एक दफा तो कमीज होती है यूं करके बटन खोल लिए और खोल लिया निकाल लिया, एक दफा ये कि उसका गिरेबान चाक करके निकालना है, सही ना, तो मुस्तहब ये कि सर से ना निकाले बल्कि पैरों से निकाले, एक शर्त के साथ फाड़े, बेशर्त इज्निल वारिस, वारिस की इजाजत से फाड़े। ये जो शर्ट है मैयत का, ये जो मैयत का शर्ट है ये किसकी मिल्कियत में? किसकी मिल्कियत में? उन वारिसीन की मिल्कियत में, उन वारिसीन की मिल्कियत में। वो गुसल देने वाला जो है वो अपने आप को सुपरमैन ना समझे, अपने आप को वली ना समझे, वली फकीर ना समझे अपने आप को, वो अपने आप को साहिब विलायत ना समझे कि बॉडी मेरे पास है तो बस मेरे लिए हर चीज हलाल हो गई। तवज्जो किया आपने? पर शरीयत इतनी सख्त है कि अगर उसका शर्ट फाड़ना पड़े तो वाजिब है कि वारिसीन से इजाजत लें, वरना क्या करें, वरना कुछ भी नहीं कर सकता है वो। अला आई हाल, इससे ज्यादा आमतौर पर देखो काम आने वाला नहीं है। खूब, ये भी बड़ा प्रॉब्लम है, ये मसला है ये। अच्छा, अब यहां पर एक नुक्ता हमारे जहन में एक शक है, तवज्जो कीजिएगा कि इन्होंने इज्नुल वारिस क्यों कहा है, रिजाए वारिस क्यों नहीं कहा? फर्क है ना रिजाए वारिस और इज्नुल वारिस में। वारिस की रिजा किसे कहते हैं? जहां पे आपको मालूम है कि वारिसीन राजी हैं, चाहे आप पूछ कर इजाजत ले लें या आपको वैसे ही पता चल जाए कि राजी हैं। और एक दफा जो है वो
इज्न हुआ करता है, सही ना। तो जिस तरह वली से इजाजत लेना है मैयत को गुस्ल देने के लिए, कफन करने के लिए, वहां पे इज्न है, रिजा नहीं है। तो अब यहां पर इज्न क्यों कहा, रिजा क्यों नहीं कहा, ये एक शुबा है हमारे लिए, ये शुबा है हमारे लिए, डाउट है हमारे लिए, क्यों इज्न कहा, क्यों इज्न कहा, जबकि उसूलन टेक्निकली रिजा काफी होना चाहिए। अब एक सेकंड इजाजत दे तो मैं ये यहाँ पर जो है वो यहाँ पर भी इज्न कहा है। चले इंशाल्लाह इसको मैं कोशिश करता हूँ, यानी उर्वतुल उसका में भी इज्न कहा है, सही ना। क्यों रिजा नहीं कहा, मेरे डाउट ये है कि रिजा क्यों नहीं कहा। रिजा में आपको बैठे बैठे अगर इत्मीनान है कि वो राजी है तो काफी है। इज्न का मतलब क्या है कि आपको वर्बली पूछना पड़ेगा, इसको इज्न कहते हैं, सही है। ये एक उदाहरण था और एक अच्छा नुक्ता है जो है वो देखेंगे कि मुखालिफत हराम तो नहीं क्योंकि ना। हाँ देखें आपने क्या कहा कि इसकी मुखालिफत हराम तो नहीं, नहीं तवज्जो करें, दो चीजें हैं। एक दफा कमीज का फाड़ना ये बगैर इजाजत के हराम है। मुस्तहब क्या है कि उसके सर से कमीज ना निकाली जाए फाड़ने के बाद, बल्कि उसके पैरों से निकाली जाए, ये मुस्तहब है। तवज्जो किया आपने, यहां पर दो मसले बयान हो रहे हैं। एक दफा कमीज फाड़ने की जरूरत पड़ रही है, सही, कमीज फाड़ने की जरूरत पड़ रही है तो वो वारिसिन की इजाजत से होगा। अब फाड़ तो दी हमने, अब कहां से निकाले, सर से निकाले या पैरों से निकाले, तो कहते मुस्तहब यह है कि पैरों से निकाले, सर से ना निकाले। इसमें वली की इजाजत की जरूरत है कि हम कहां से निकालें। तवज्जो किया आपने, बस मुस्तहब है कहां से निकालना। अम्मा कमीज को फाड़ना ये जो को वली की वारिस की इजाजत के जायज नहीं है, और जैसा कि सवाल आया कि आया एक वारिस से पूछेंगे, तमाम के तमाम वारिस से पूछेंगे, टेक्निकली सारे वारिसिन से पूछेंगे, टेक्निकली सारे वारिसिन से पूछेंगे, ये अब टेक्निकली जो को वो ये जरूरी रहेगा। बस ये जो है वो इंशाल्लाह इस मसले को देखते हैं कि अब क्योंकि एक बात नुकता आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, नहीं मालूम कि अगर कोई ने जो है वो अपने दर्श खारिज में इस पर गुफ्तगू की है या नहीं की, क्योंकि मुस्तहबात को आम तौर पर फुकहा बयान नहीं करते हैं। अगर कि ये नुकता वाजिब वाला नुकता है, लेकिन मुस्तहबात की फहरिस्त से तो शायद मुमकिन अगर कोई ने स्किप कर दिया हो, फिर भी हम जहां तक मुमकिन हो सकेगा हम इसको अपनी ताकत के मुताबिक जो को इंशाल्लाह इस मसले को जस्तजू करते हैं कि यहाँ पर इज्न का लफ्ज जो है वो होना चाहिए या रिजा का लफ्ज होना चाहिए। अगर इज्न है तो क्यों है इज्न, कोशिश करते हैं इंशाल्लाह। अब ये कोशिश उस वक्त होगी कि जब फुकहा ने इस पर कहीं बयान किया, वरना फिर हमारी उससे बाहर है। खूब वल औला, और ये भी बेहतर है, अब इसको मुस्तहब नहीं कहा, बेहतर कहा। अच्छा बेहतर जो है वो और ज्यादा, एक तो वैसे ही अगर कोई अगर चीजता नहीं, ये कह रहे कि फुकहा ने मुस्तहब करार दिया है, अब कह रहे हैं कि फुकहा ने इसको बेहतर करार दिया। क्या बेहतर करार दिया, कि इसी कमीज को सातिर का काम किया जाए, क्योंकि शर्मगाह के ऊपर एक सातिर होना वाजिब है, सही ना, देखना जायज नहीं है उन मकामात को जो प्राइवेट पार्ट्स हैं उसके ऊपर एक कपड़ा होना चाहिए। तो बेहतर है कि यही कमीज जो उसकी निकाली गई है मैयत की, यही जो कि उसके सातिर का काम किया जाए। इसी तरह कहते हैं कि मुस्तहब है, जिसको फुकहा ने बयान किया है, कि इसकी उंगलियों को आहिस्ता आहिस्ता खींचा जाए, मालिश की जाए आहिस्ता आहिस्ता, ये इस तरह, और तमाम मफासिल को, मफासिल कहते हैं हड्डियों के जोड़ को, क्योंकि जाहिरन जो कि वो बॉडी अकड़ जाती है, बॉडी अकड़ जाती है, तो उसको आहिस्ता आहिस्ता मल कर, आहिस्ता आहिस्ता घिस कर, आहिस्ता आहिस्ता उसके ऊपर हाथ फेर कर, उसके जितने भी जोड़ हैं उसको
नरम किया जाए, उसको जो वो खोला जाए, सही ना, उसका जो जकड़ गई है उसकी बॉडी, उसको जो को किसी तरीके से ढीला किया जाए, आहिस्ता आहिस्ता हाथ फेर कर, सही। इसी तरह मुस्तहब है कि जिनको फुकहा ने बयान किया है कि मैयत के मैयत के सर को सिद्र की जाग से धोया जाए, सिद्र यानी बेरी, माजद के साथ बेरी के, बेरी का जाग बनाया जाए, जाहिर उसका जाग बनता होगा, बेरी का जाग बनाया जाए और मुस्तहब ये गुसल देने से पहले, गुसल देने से पहले उसके सर को बेरी के जाग से धोया जाए, गुसल देने से पहले, और उसके मखसूस मकामात को अश्नान से धोया जाए। अश्नान एक किस्म की जड़ी बूटी या मट्टी किस्म की कोई चीज है, दो में से कोई एक चीज है अश्नान, ये बहरहाल एक मारूफ चीज है, या जड़ी बूटी है या मट्टी है अश्नान, लेकिन टच ना करें, कोई ग्लव्स वगैरह पहने हुए हो, सही, ग्लव्स वगैरह पहने हुए हो और उसको टच करना जायज नहीं है प्राइवेट पार्ट्स को, तो अश्नान से उसके प्राइवेट पार्ट्स को जो वो धोया जाए, साफ किया जाए, ताकि कोई रुकावट वगैरह हो तो दूर हो जाए, ये भी मुस्तहब है। इसी तरह मुस्तहब ये है कि गुसल देने से पहले मैयत के हाथ को तीन मर्तबा धोए, ये हाथ है कोहनी से लेकर, तवज्जो करें, इसको कहते हैं अरबी में ज़िरा, कोहनी से लेकर, ये एल्बो से लेकर फिंगर टिप, ये है एल्बो, इसको कहते हैं अरबी में ज़िरा, निस्फ ज़िरा यानी हाफ हैंड, आधा हाथ, तीन मरतबा मैयत का गुसल देने से पहले धोना मुस्तहब है, ये आधा हाथ, आधा हाथ, आधी ज़िरा, मैयत को गुसल देने से पहले तीन मरतबा धोना मुस्तहब है। कहते हैं कि इसी तरह मुस्तहब है कि बॉडी के हर पार्ट को तीन तीन दफा धोए, कितने गुसल हो गए, नौ, काफूर तीन दफा धोए, बेरी तीन दफा धोए, एक सेकेंड, बेरी को तीन दफा धोए, काफूर को तीन दफा धोए और खालिस पानी से तीन दफा धोए, तवज्जो किया आपने, सही, ये मुस्तहब है कि हर पार्ट को, हर पार्ट को, ऐसे नहीं कि अलग अलग, हर पार्ट को थ्री थ्री टाइम्स धोए, सही, वाजिब हो गया इंशाल्लाह, ये भी मुस्तहब है, वाजिब नहीं है, ये सब मुस्तहबात हैं। और मुस्तहब ये है कि मुस्तहब ये है कि गुसल देने से पहले, तवज्जो करें, दो दफा गुसल देने से पहले उसके पेट पे हाथ फेरा जाए, सिवाय हामेला औरत के, वो औरत की जिसका बच्चा उसके साथ मर गया हो, जो अगर जिंदा है तो उसको निकालना वाजिब है, लेकिन अगर वो मर गया है मां के साथ तो उसको साथ ही दफनाया जाएगा, उसके पेट पे हाथ नहीं फेरा जाएगा, मकरूह है, उसके पेट पर हाथ फेरना मकरूह है। इसके बाद कहते हैं मुस्तहब ये है कि गुसल देने वाला मैयत के राइट साइड पर हो, और अगर ये मैयत है, इसको लेटाया है किबले की तरफ, तो ये राइट साइड है मेरा, तो मैयत यहां पर खड़े रहकर मैयत को गुसल दे, ये भी मुस्तहब है।
और ये भी मुस्तहब है कि गुसल का पानी, अब ये कदीम जमाने के एतबार से था, आज के जमाने में आया ये मुस्तहब पूरा हो जाएगा। अब कदीम जमाने के एतबार से था कि मुस्तहब ये कि गुसल के पानी के लिए एक गढ़ा खोदा जाए ताकि पानी, गुसल का पानी उसमें जमा हो जाए, सही ना। अब आया आज के जमाने में जहां ड्रेनेज सिस्टम है, आया ये मुस्तहब बाकी रहेगा या नहीं रहेगा, अब ये डाउटफुल है हमारे लिए, सही ना। और उसके बाद मुस्तहब ये है कि किसी कपड़े वगैरह से उसके बदन को गुसल के बाद पोंछ लिया जाए, गुसल के बाद उसके कपड़ों को, उसके बदन को जो वो गुसल देने के बाद पोंछ लें, ये मुस्तहबात थे। मकरूहात क्या है? वह ज़करू ऐज़न, उल्मा और फुकहा ने बयान किया है मकरूहात, मकरूह है कुछ चीजें। क्या? एक तो ये है कि गुसल देते हुए मैयत को बिठाना, इस तरह मैं बैठा हुआ हूं, इस तरह बिठाना उसको, मैयत को बिठाना, ये जो कि मकरूह है। उसके बालों में कंघी करना मकरूह है। दो पैरों के दरमियान, है ना, गुसल देने वाला दो पैरों के दरमियान मैयत को रखे, इस तरह खड़े रहकर उसको गुसल दे के मैयत, ये मकरूह है। वैसे जायज है, गुसल सही हो जाएगा, लेकिन मकरूह है। हाँ, ये मेरे सवाल का जवाब आ गया, मेरे सवाल का जवाब आ गया। हमने क्या कहा था गटर का, कि ड्रेनेज सिस्टम में मकरूह है, यानी मकरूह है। अब ये वाका किस तरह पॉसिबल होगा आज के जमाने में, लेकिन बहरहाल मकरूह है गटर में गुसल के पानी को डालना। बल्कि ऊपर जो बयान किया था, यानी गढ़ा बनाकर उसमें पानी को बंद जो को जमा किया जाए, सही है ना, और गटर में पानी डालना मकरूह है। गर्म पानी से गुसल देना मकरूह है, कोई भी गर्म, सूरज का गर्म नहीं, वो तो जिंदों के लिए है, मुर्दों के लिए गर्म पानी से गुसल देना मकरूह है। अब किसी से भी गर्म हो, कहते हैं कि किसी चीज से भी गर्म हो फर्क नहीं पड़ता, हाँ, लेकिन अगर मजबूरी है, अब क्या मजबूरी हो सख्ती है, बस इतनी सख्त कर दी है कि गुसल देने वाला दे ही नहीं सकते ठंडे पानी से, खुद उसके लिए अजियत है। मतलब अगर मजबूरी है तो फिर कराहियत और मकरूह नहीं है, वरना अगर मजबूरी ना हो तो फिर जो वो गर्म पानी से गुसल देना मकरूह है। और उसके ऊपर से आना जाना करना ये भी मकरूह है, उसके ऊपर से आना जाना करना ये भी मकरूह है। खूब, यहां तक जो है वो मकरूहात का बयान भी मुकम्मल हो गया। और इंशाल्लाह अब कल फसल सालिस, थर्ड चैप्टर है इसका, कफन का। कफन के अहकाम, के कफन के तीन हिस्से हैं, क्या इसकी डिस्क्रिप्शन और क्या इसकी वजाहतें, वो इंशाल्लाह कल बयान करेंगे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अगर किसी का कोई सवाल है तो अच्छी बात है, वरना फिर आपकी जी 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 ये जो अभी हम जो कुरान की तिलावत करते हैं, कंप्यूटर पे करते हैं, आईपैड पे करते हैं, मोबाइल पे करते हैं, और फिजिकल कुरान हाथ रख के पढ़े, क्या फर्क है दोनों में, कुछ कहेंगे? मुश्किल सवाल है ये, नहीं मालूम मुझे। बजाय तो मेरे, मुझे तो लगता है कि कोई फर्क नहीं होना चाहिए, लेकिन बाद हमारे अहबाब शायद कहते हैं कि कुरान से पढ़ने में ज्यादा सवाब है, यानी कहना मेरे लिए सख्त है, मुश्किल है, नहीं मालूम मुझे। आसान अल्फाज में इसको कहते हैं, मुझे नहीं मालूम। खुदा की बारगाह में दुआ गो हैं कि खुदावंद में उलू में मोहम्मद आले मोहम्मद अली मुस्लिम हासिल करने की तौफीक अता फरमा, उसको समझने की तौफीक अता फरमा, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। आज यहां पर विलादत सईद शहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, खुदावंदा बहक हुसैन, बहक आबा हुसैन,
بحق محمد وآل محمد خداوند حاضر مجلس مومن ومومنات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما, جو مومن ومومنات پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما, حاضر مجلس مومن ومومنات منتظمین کل مومن ومومنات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما, حاضر مجلس مومن ومومنات کی مرحومین منتظمین کی مرحومین اور تمام محروم مومن ومومنات کی مغفرت فرما, جوار معصومین میں جگہ عطا فرما, اپنی آخری حجت امام عصر الزمان سلام اللہ علیہ کے ظہور میں تعدیل فرما, ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما, ہمیں تمام مقامات عالیہ بالخصوص زیارت سید الشہداء نصیب فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.